सम्यक् प्रणम्य जिनपादयुगं युगादा वालम्बनं भवजले पतितां जनानां यसंसुतः सकलवाङ्मयतात्वबोधा दुद्बोधिबोधिपटुभिः सुरलोकनाथैः सुतै जगत्तै चित्तयरैरुदारै सुते किलाहमपि तं प्रथमं जिनेन्द्रम् बुद्ध्या विनापि विबुधार्चितपादपीठ स्तोतुं समोद्यत मतिर्विगतत्रपोऽहम् वालं विहाय जलसंस्थितमिन्दुबिम्बे मन्याकैच्छति जनाशय सा गृहीतुम् वक्तुं गुणान् गुणसमुद्रशशाङ्ककान्तान् हस्ते क्षमः सुरगुरु प्रतिमोऽपि बुद्ध्या कल्पान्तिकाले पविनोदत नागचक्रं को वा तरीतुमलमम्बुनिधिं भुजाभ्याम् सोऽहं तथापि तव भक्तिवशान्मुनीश कर्तुं स्तुवं विगतशक्तिरपि प्रवृत्तः प्रीत्यात्मवीर्यमविचार्य मृगो मृगेन्द्रं नावेति किं निजशिशो परिपालनार्थम् अल्पश्रुतं श्रुतवतां परिहासधाम त्वद्भक्तिरेव मुखरीकुरुते बलान् माम् यत् कोकिलाकिल मदौ मधुरं विरौति तच्चाम्रचारु कलिकानिकिरै कहेतु त्वत्संस्तुवेन भवसन्ततिसान्निबद्धं पापं क्षणात् क्षमुपेति शरीरे भाजाम् अकान्तिलोकमलिनीलमशीषु मासु सूर्यांश भिन्नमिव सार्वरमन्दिकारम् मद्वेति नाथ तव संस्तवनं मयेद् माराप्यते तनुधियापि तव प्रभावात् चेतो हरे सति सतां नलिनी दलेषु मुक्ता फलद्युतिमुपैति ननूदिबिन्दु आस्तां तवस्त्वनमस्तसमस्तदोषं त्वत्सङ्घापि जगतां दुरितानि हन्ति दूरे सहस्रकिरणा कुरुते प्रवैव पद्माकरे सुजलिजान विकासि वाञ्जी नात्यद्भुतं भुवनभूषण भूतनाथ भूतैर्गुणैर्भुवि भवन्तमभीष्टवन्तः तुल्या भवन्ति भवतो ननु तेन किं वा भूत्याश्रितं ययेनात्मसमं करोति दृष्ट्वा भवन्तमनिमेष विलोकनीयं नान्यत्र दोषमुपयाति जनास्य चक्षु पीत्वा पयाससिकरद्युतिदुग्ध सिन्धो क्षारं जलं जलनिधेरसितुं कएचित् यः शान्तिरागरुचिभिः परमाणुभिस्त्वं निर्मापिता स्त्रिभुवने किल लामे भूत तावन्ति एव खलु ते प्रणवा पृथिव्यां यत्ते समान
मपिरम नहीं रूप मस्त्री वक्त्रं क्वते सुर नरो रग नेत्रहारी निशेष निर्जित जगत्रित योपमानं बिंबम कलंक मलिनम फनिसाकरसे यद्वासरे भवति पाण्डुपलास कल्पम संपूर्ण मंडल शशांक कला कलाप शुभ्रा गुणा त्रिभुवनं तावलंघयन्ति ए संस्थितास्ति जगदीश्वरनाथमेकं कष्टान् निवारयति संचरतो यथेष्टम् चित्रं किमात्र यदिते त्रिदशाङ्गनाभि नितं मना गपि मनो नाविकारमार्गम् कल्पान्तिकाल मरुता चलिता चलेन किं मन्दिराद्रिशिखिरं चलितं कदाचित् निर्धूमवर्तिरपवर्जित तैलपूरः कृत्स्नं जगात्रियमिदं प्रकटीकरोषि गम्यो न जातु मरुतां चलिता चलानां दीपोपरस्वमसि नाति जगत्प्रकाशः नास्तं कदाचिदुपयासि नराहुगम्य पष्टीकरोषि सहसा युगपजगन्ति नम्बोदरोदर निरोध महाप्रभावा सूर्यातिशायि महिमासि मुनीन्द्र लोके नित्योदयं दलिते मोहे महान्धिकारं गम्यं नराहुवदनस्य नवारिदानां विभ्राजते तव मुखाब्जमनल्पकान्ति विद्योतय जगद पूर्व शशांकि बिम्बम् किं सर्वरीषु ससिनानि विवस्वता वा युष्मन् मुखेन्दुदलितेषु तमसुनाथ निष्पन्नशालि वनशालिनि जीवलोके कार्यं कियज्जलधरैर्जलभारनम्रैः ज्ञानं यथा द्विविभाति कृतावकाशं नैवं तथा हरिहरादिषु नायकेषु तेजस्फुरन्मणिषु याति यथा महत्त्वं नैवं तु काञ्चि सकिले किरणाकुलेऽपि मन्ये वरं हरिहरादये विदृष्टा दृष्टेषु येषु हृदयं त्वयि तोषमेति किं वीक्षितेन भवता भुवि येन नान्या कश्चिन्मनोहरति नास्ति भवन्तरेऽपि तृणां शतानि शतशो जनयन्ति पुत्रान् नान्यासुतं त्वदुपमं जननी प्रसूता सर्वादिशो दधति भानुसहस्ररश्मिं प्राचे विदिग्जनयत् स्फुरदंशुजालम् त्वमामनन्ति मुनयः परमं पुमांस मादित्यवर्णममिलं तमसः पुरस्तात् त्वमेव सम्यगुपलब्धिजयन्ति मृत्युं नान्यः शिवा शिवपदस्य
से मुनेन्द्र पंथा त्वमव्ययं विभुमचिन्त्यमसंख्यमाद्यं ब्रह्माण्डमीश्वरमनन्तमनाङ्गकेतुं योगीश्वरं विदितयोगिमनेकमेकं ज्ञानस्वरूपममिलं प्रवदन्ति सन्तः बुद्धस्त्वमेव विबुधार्जितबोधिबोधात् त्वं शङ्करोऽसि भुवनात्रय शङ्करत्वात् धाता सिद्धीर शिव मार्ग विधिर्विधानात् व्यक्त्वं त्वमेव भगवन् पुरुषोत्तमोऽसि तुभ्यं नमासि भुवनार्तिहराय नाथ तुभ्यं नमः क्षितितलामलभूषणाय तुभ्यं नमस्त्रिजगता परमेश्वराय तुभ्यं नमो जिन्भवो दधिशोषणाय विस्मयोत्रयधिनामे गुणैर्शेषैः त्वं संस्कृतो निर्वकाशितया मुनीश दोषैरुपात् विविधाशैर्जात गर्वै स्वप्नान्तरेऽपि न कदाचिदपीक्षितोऽसि उच्चैर्षोक्ततरुसंसृतमुन्मयोक् मा भाति रूपममिलं भवतो नितान्तम् स्वष्टोलसत्किरणमस्तितमो वितानं बिम्बं रवेर्विपयोधर पार्श्ववर्ति सिंहासने मणिमयूखशिखा विचित्रे विभ्राजते तव वपुः कनकावदातं बिम्बं वियद्विलसितं तुङ्गोदयाद्रिशीर्षि विसहस्रस्मे कुन्दावदात् चलचामर चारुशोभं विभ्राजते तव वपुः कलधौतिकान्तम् उद्यच्छ शाङ्कशुचिनिर्जरवारिधार मुच्चैस्तटं सुरगिरिर्विशातिकौम्बम् छत्रत्रयं तव विभाति शशाङ्ककान्त मुच्चैस्थितं स्थगितभानुकर प्रतापम् मुक्ताफलप्रकरजालविविधशोभं प्रख्यापयति जगिता परमेश्वरत्वम् गम्भीरतार रघुपूरित दिग्विभागस् त्रैलोक्यलोक शुभ संगम भूतिदक्ष सधर्मिराज जय गोषण गोषिकासन खेदुन्दभिर्धुनति तेयस सा प्रवादि मंदार सुंदर नमेरु सुपारिजात संतानिकाति कुसुमोत्कर वृष्टिरोधा गंधोद बिंद शुभ मंद मरुत प्रपाता दिव्या देवा पतति ते बच शाम तत्रेवा सुभद प्रभावलय भूरि विभावि भोस्ति लोकात्रये दुतिमतां दुतिमा क्षिपन्ति दिवाकर निरंतर भूरि संख्या दिव्या जयत्यपि निशामपि सौम्य सौम्यम् स्वर्गा
भाषा स्वभाव परिणाम गुणै प्रयोज्या पुनीन्द्र है मनोभ पंकज पुंज कांति पर्युल्ल सन्नख मयूख शिखा विरामो पदौ पदानि तब यत्र जिनेन्द्र दत्ता पद्मानि तत्र विविधा परिकल्पयन्ति इत्थं यथा तव विभूतिर्भोजिनेन्द्र धर्मोपदेशन विधौ न तथा परस्य यदक् प्रभादिन कृता प्रहितान्कारा तदक् कुतो ग्रहे गणस्य विकासिनोऽपि च्युतन्मदा विलोले कपोले मूल मत भ्रमत् भ्रमरनाद विव्राति कोपम् ऐरावता विमुद्यत मा पतन्तं दृष्ट्वा भयं भवति नो भवोदासितानाम् वदक्रमाकमुगतं हरिणाधिपोऽपि नाक्रामतीक्रमयुगाचल संस्थितं ते कल्पान्ते काल पवनो त्वत्मति कल्पं दावानलं ज्वलितमोज्ज्वलमोज्ज्वलिङ्गम् विश्वं जिगासुमिव सम्मुखमापतन्तं त्वन्नामकीर्तन जलमु समियत्ति शेषम् रक्ते क्षणं समद्कोकिलकण्ठनीलं क्रोधोद्वतं हरिणमुत्फडमापतन्तम् अकामतीकमयुगे निरस्तशङ्का त्वन्नामुनाङ्गितमुनि हर्यस्य पुंसा वल्गतुराङ्ग गज गर्जित भीमनाद माजौ बलं बलवतामपि भूपतीनाम् उद्दत्तिवाकर्मयूखिस्कापवेदं त्वत्कीर्तनातं युवा सुहृदामुपैति वारिवाह वेगावतार तरणातुर योध भीमे युद्धे जयं विजित दुर्जय जीय पक्षास् त्वत्पाद पंकजीवना शैडो लभन्ते अम्भो निधौ क्षुभित भीषण नाक्र चक्र पाठीन पीठ भय दोलवण वाग्नौ रंगतरंग शिखरस्थित्यान पात्रास्त्रसं विहाय भवतात्मरा व्रजन्ति उद्भूत भीषण जलोदर भार भोग्न तुच्यं दशा मुपगताच्युत जीविताशः तुदपाद पंकज रजो मृत्युदिग्दिदेहा मर्त्या भवन्ति मकरध्वज तुल्य रूपा आपादिकण्ठ मुरु श्राङ्खल वेष्टिताङ्गा गाढं बृहन्निगड कोटि निकृष्ट जङ्घा त्वन्नाम मंत्र मन सम्मन जा स्मरन्ता सद्या स्वयं विगत बन्ध भया भवन्ति
सुनास मुपिया भयं भीवे यस्तावकंस्तौमिवं मतिमानिधीते स्रोतस्रजं ताकुजिनेन्द्र गुणैर्निबद्धां भक्त्या मया रुचिर्वर्णविचित्रपुष्पां तत्ते जनो यैः कण्ठगतामजस्रं तम्मानि तुङ्गिमवशासिमुपैति लक्ष्मी तम्मानि तुङ्गमवशा समुपैति लक्ष्मी तम्मानि तुङ्गिमवशासिमुपैति लक्ष्मी तम्मानि तुङ्गिमवशासिमुपैति आज का चालीसा सुखकार मोक्ष प्राप्ति के लिए सदा कहूँ सुनो चित धाम 40 दिन तक कहो 40 बार बढ़े जगत संपत्ति सुमत अनुपम शुद्ध विचार जय जय नेमिनाथ हितकारी नीलवर्ण पूर्ण ब्रह्मचारी तुम हो 22वें तीर्थंकर शंख चिन्ह सत धर्म दिवाकर स्वर्ग समान द्वारिका नगरी शोभित हर्षित उत्तम सगरी नहीं कहीं चिंता कुलता सुखी खुशी निस दिन सब जनता समय समय पर होती वस्तु सभी मगन मन मानुष जंतु उच्चयोतम जिन भवन अनंता छाई जिन में वीतरागता पूजा पाठ करे सब आवे आत्म शुद्ध भावना भावे करे गुणी जन शास्त्र सभाए श्रावक धर्म धार हर्षाए रहे परस्पर प्रेम भलाई साथ ही चालशीलताई समुद्र विजय की धीरज धानी नारी शिवा देवी पटरानी छठ कार्तिक शुक्ला की आई 16 स्वप्न दिए थे दिखाए कहे राव सुन सपन सवेरे आए तीर्थंकर उर तेरे सेवा में जो रही देवियाँ टहल करे माँ की दिन रतिया सुरदल आ
चारों कायों के आए, नाटक गायन नृत्य दिखाए। इंद्राणी माता ढिंढ आई, सिर पर पथराए जिन राय, लेकर इंद्र चले हाथी पर, पघराया फिर पांडुशिला पर। भर भर कलश सुरों ने दीने, नहवन ने मीनाथ के कीने। इतना वहाँ सुरासुर आया, गंधोदक का निशान भी पाया। रत्न जड़ित समवस्त्राभूषण, पहनाए इंद्राणी जिन तन। नगर द्वारिका मात पिता को, आकर सौंपे नेमिनाथ को। तांडव नाटक नृत्य दिखाए, नौ भव प्रभु जी के दर्शाए। बचपन गया जवानी आई, जैनाचार दया मन भाई। कृष्ण भात से बहु बलदायक, बने नेमि गुण विद्या ज्ञायक। श्री कृष्ण थे जो नारायण, तीन खंड का करते शासन। गिरिवर को जो कृष्ण उठाते, इसकी वजह बहुत गरमाते। नेमी भी झट उसे पकड़ कर, बहुत कृष्ण से ठाड़े ऊपर। बैठे नेमि नाग शैया पर, हर्षित शांत हुए सब विषधर। वहाँ बैठे जब शंख बजाया, दशों दिशा जग जन कंपाया। चर्चा चली सभा के अंदर, यादव वंशी कौन वीरवर। उठे नेमि यह बातें सुनकर, उंगली में जंजीर डाल कर। खींचे से ये नेमि तेरा, सीधा हाथ करे जो मेरा। हम सब में वो वीर कहावे, पदवी राज बलि की पावे। झुका न कोई हाथ सका था, कृष्ण और बलराम थका था। तब से
जो नारी नगर की धारी, किए सुखी सब दुखी भिखारी। दिए किसी को रथ गज घोड़े, दिए किसी को कंगन थोड़े। दिए किसी को सुंदर जोड़े, दिन जब रहे विवाह के थोड़े। कीनी चलने की तैयारी, आए संबंधी न्योता तारे। 56 करोड़ कुटुंबी सारे, और बाराती लाखों न्यारे। चले कर्मचारी सेवक गण, छवि चढ़त की क्या हो वर्णन। जब जूनागढ़ की हद आई, कृष्ण नगर में पहुँचे जाए। खेपाड़े में पशु भी आए, भूख प्यास भय से चिल्लाए। नेमी की बारात चढ़ी जब, द्वारे पर आकर अटकी तब। चिल्लाहट पशुओं की सुनकर, छाई दया दयालु के दिल पर। बोले बंद किए क्यों इनको, कभी न पर दुख भाता मुझको। तुम बारातियों की दावत में, देने को बांधे भोजन में। सुन यह बात नेमी कंपाए, वस्त्राभूषण दूर हटाए। शादी अब मैं नहीं करूँगा, जग को तज निज ध्यान करूँगा। जा पशुओं के बंधन खोले, पिता समुद्र विजय तब बोले। छोड़ो पशु अब धीरज धारो, चलो ससुर के द्वार पधारो। जगत पिताजी सब मतलब का, मन सुख में कुछ ध्यान न पर का। खुद तो नित्यानंद उठावे, पर की जान भले ही जावे। चाहत हमें दुखी करने का, जब निज भाव सुखी रहने का। जैन वंश नर भव यह पाकर, जन्म जन्म पछताऊं खोकर। 2 दिन की यह राज दुलारी, तज कर बरूं अचल शिव नारी। सभी तौर समझा कर हारे, पर नेमी गिरनार सिधारे। चाहे कहो भ्रात को धोखा, चाहो कहो निमित्त अनोखा। चाहे कहो पशु कुल रक्षा, चाहे कहो यही थी इच्छा। पिछी बगल कमंडल लेकर, जाते 4 हाथ मगलख कर। महलों
सखियों ने होश दिलाया, माता ने यह वचन सुनाया, रंग ढंग क्यों बिगड़े हैं तेरे, फेर न उनके कोई फेरे। पुत्री न चिंता व्यर्थ करो तुम, खेलो खाओ जियो हंसो तुम, करो दान सामायिक पूजा, शादी करूं देख वर दूजा। सुनो मात यह बात हमारी, मुनि राज एक समय उचारे, नौ भव के प्रेमी वह तेरे, अब जग नाम तुम्हारा ठेरे। सुर नगरी शिव नगरी जाऊं, आप तिरु संसार तिराऊं, पूज्य गुरु के अटल वचन है, तप वैराग्य भावना मन है। माता पिता सहेली सखियां, मुझे भूल सब धीरज धरियो, नारी धर्म नहीं यहाँ मैं छोड़ूं, विषय भोग जग से मुख मोड़ूं। भूषण वसन निशंक उतार कर, धोती शुद्ध सफेद धार कर, पथिक बनी मैं भी उस पथ की, प्रीत निभाऊंगी 10 भव की। आगे पीछे दोनों जाते, सुर नर पुष्प रत्न बरसाते, जूना गढ़वासी हर्षाते, महिमा त्याग रूप की गाते। गैयार का बन कर गिरि पर, नेमी पास चढ़ सकी न ऊपर, तेरे दर्शन कारण प्रीति, निज नंद अनुभव रस को पीती। ध्यानारूढ़ गुफा में रहती, निर्भय नित्य नियम तप करती, कभी दूर नेमी के दर्शन कर गाती हर्षित गुण गायन। कीने हितवन केवल ज्ञानी, समो शरण में फैली वाणी, समो शरण जिस नगरी जाता, कोस 400 तक सुख आता। चालीस हाथ आप हरिहर थे, सेवा में 11 गणधर थे, उम्र 300 में ली दीक्षा, वर्ष 700 थी जिन दीक्षा। लाखों दुखिया पार लगाए, आयु सहस वर्ष शिव पाए, राजुल जीव राज सुर पाया, तभी पूजे गिरनार सहाया। नित 40 ही बार जो पाठ करे 40 दिन, खेये
सुगंध सुसारवो सामने नेमिनाथ होवे चित्त प्रसन्न और भय चिंता शंका मिटे पाप सब होए अंत बल विद्या वैभव बढ़े। शीश नवारे हंत को सिद्धन करूं प्रणाम उपाध्याय आचार्य का ले सुखकारी नाम। सर्व साधु और सरस्वती जिन मंदिर सुख का अहि छत्र और पार्श्व को मन मंदिर में धार। पारसनाथ जगत हितकारी हो स्वामी तुम व्रत के धारी। सुर नर असुर करे तुम सेवा तुम ही सब देवन के देवा। तुमसे कर्म शत्रु भी हारा तुम कीना जग का निस्तारा। अश्वसेन के राज दुलारे वामा की आँखों के तारे। काशी जी के स्वामी कहाए सारी प्रजा मौज उड़ाए। एक दिन सब मित्रों को लेकर सैर करन को वन में पहुँचे। हाथी पर कस कर अंबारी एक जंगल में गई सवारी। एक तपस्वी देख वहाँ पर उससे बोले वचन सुनाकर। तपसी तुम क्यों पाप कमाते इस लकड़ में जीव जलाते। तपसी तभी कुदाल उठाया उस लकड़ को चीर गिराया। निकले नाग नागनी कारे मरने के थे निकट बिचारे। रहम प्रभु के दिल में आया तभी मंत्र नवकार सुनाया। मर कर वो पाताल से धारे पद्मावती धरणेन्द्र कहाए। तप
बिजली गिराई। बहुत अधिक पत्थर बरसाए, स्वामी तन को नहीं हिलाए। पद्मावती धरणेन्द्र भी आए, प्रभु की सेवा में चित लाए। पद्मावती ने फन फैलाया, उस पर स्वामी को बैठाया। धरणेन्द्र ने फिर फन फैलाया, प्रभु के सर पर छत्र बनाया। कर्म नाश प्रभु ज्ञान पाया, समो शरण देवेंद्र रचाया। यही जगह छत्र कहाए, पात्र केशरी जहाँ पे आए। शिष्य 500 संग विद्वाना, जिनको जाने सकल जहाना। पार्श्वनाथ का दर्शन पाया, सबने जैन धर्म अपनाया। छत्र श्री सुंदर नगरी, जहाँ सुखी थी प्रजा सगरी। राजा श्री वसुपाल कहाए, एक दिन जिन मंदिर बनवाए। प्रतिमा पर पालिश करवाया, फौरन एक मिस्त्री बुलवाया। वह मिस्त्री मांस खाता था, इससे पालिश गिर जाता था। मुनि ने उसे उपाय बताया, पारस दर्शन व्रत दिलवाया। मिस्त्री ने व्रत पालन कीना, फौरन ही रंग चढ़ा नवीना। गदर 57 का किस्सा है, एक माली को यूं लिखा है। मालिक प्रतिमा को लेकर झट छुप गया कुएं के अंदर। उस पानी का अतिशय भारी, दूर होए सारी बीमारी। जो वही छत्र हृदय से ध्यावे, सो नरोत्तम पदवी पावे। पुत्र संपदा की बढ़ती हो, पापों की एकदम घटती हो। है तहसील आंवला भारी, स्टेशन पर मिलती है सवारी। रामनगर एक ग्राम बराबर, जिसको जाने सब नर नारी। नित 40 ही बार जो पाठ करे 40 दिन, खे सुगंध अपार वो अहि छत्र में आए के। होए कुबेर समान वो, जन्म दरिद्री होए जो। जिसकी नहीं संतान वो,
पुरुष जग में।